तो गाइस फाइनली आज ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से पूरे चंडीगढ़ रात में। तो आज सुबह से मैं जल्दी जल्दी उठा तो मैंने यहाँ पे टाइम देख चुका है। तो फिर यहाँ पे हो रहा है 8:43। फाइनली आज हो चुकी है बारिश। जब मैंने देखा उठ के तो इसीलिए यही कारण है कि हमारा चंडीगढ़ पूरी रात में, क्योंकि पिछले दिन की गर्मी आपको दिख ही रही होगी यहाँ पे बहुत ज़्यादा थी। तो मैं जा रहा हूँ फाइनली, मेरे को मम्मी ने बुला लिया तो बेल मार के कि दूध ले हो जाके, और आलू भी मंगाए थे तो वो भी लाया हूँ मैं। और चाय, ये देखो चाय बनाने के लिए हमने दूध भी ले लिया। नहीं चाय नहीं बनाएंगे लेकिन गर्म दूध पियेंगे, क्योंकि ये बहुत सेहत के लिए अच्छा रहता है। और उसमें चीनी भी डालेंगे, चीनी डालते दिखाया नहीं मैंने आपको। तो यहाँ हमारा फाइनली दूध भी उबलने वाला है, उबल चुका है गाइस दूध भी, और कपों में डाल लिया है हम लोगों ने। और यहाँ पे मैंने पीना शुरू कर दिया। चैनल को सबसे वीडियो